हाय गाइस, मैं हूं संदीप और आज आपके लिए लाया हूं एक और वीडियो लेकर। दोस्तों आज हमारे पास डेल का लैपटॉप आया है जिसमें हम एसएसडी अपडेट करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और इसे ओपन करते हैं। देख सकते हैं आप यहाँ पे कुछ स्क्रू दिए हुए हैं, इनको ओपन कर लेते हैं। फटाफट स्क्रू का ओपन करते हैं और इसके बाद देख सकते हैं लैपटॉप हमने ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद देख सकते हैं आप यहाँ पे हमारा कुछ इस तरह का हमारे मदरबोर्ड वगैरह दिखता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हार्ड डिस्क इसमें ऑलरेडी लगी हुई है और एसएसडी के लिए हमें यहाँ पे देख सकते हैं इस यहाँ पे एक स्लॉट दिया हुआ है। दोस्तों ये जो स्लॉट है ये M.2 NVMe SSD के लिए रहता है। यहाँ पर हम SATA SSD नहीं लगा सकते, यहाँ पर NVMe SSD लगाते हैं। तो हमने बैटरी का जो सॉकेट है वो अनप्लग कर दिया है, क्योंकि अगर बैटरी का प्लग अगर लगा रहता है तो उसमें कुछ शॉर्ट होने का खतरा रहता है, इसलिए हम पहले इसको डिस्कनेक्ट करते हैं और अब इसको हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एसएसडी निकाल लेते हैं अपनी। ये जो एसएसडी है देख सकते हैं ईवीएम कंपनी का हमने M.2 एसएसडी लिया है। देख सकते हैं आप यहाँ पे हम इसे इजेक्ट करेंगे। देख सकते हैं ईवीएम कंपनी है और बहुत अच्छी ब्रांड का ये एसएसडी है। 5 ईयर वारंटी आती है इसके अंदर और इसको हम यहाँ पे करेंगे। तो इसको हमने यहाँ से ओपन कर लिया है और देख सकते हैं इसको किस तरह से हमें लगाना है। ध्यान रखें दोस्तों, इसको यहाँ लगाते वक्त थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है कि जो है हमारा यहाँ पे जो अच्छे से इसका जो है फिटिंग होना चाहिए। थोड़ा सा भी अगर लूज कनेक्शन होता है तो एसएसडी हमारी ख़राब हो सकती है। तो यहाँ से स्क्रू से इसको हम टाइट कर देंगे। हमने इसको एसएसडी को लगा दिया है, देख सकते हैं आप। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ से वापस से बैटरी का जो सॉकेट है वो प्लग कर देंगे और वापस से हमारा जो कवर है इसको बंद कर देंगे। वापस से इसको फिटिंग करके हम लैपटॉप को ऑन करेंगे। ये देख सकते हैं आप, यहाँ से हमने फिटिंग कर दिया है। तो वापस से स्क्रू यहाँ पे इसको हम लगा देंगे इनमें और ये लैपटॉप को हमने ओपन कर लिया है, देख सकते हैं। अब दोस्तों इसमें बारी आती है विंडोज़ इंस्टॉलेशन करने की। तो विंडोज इंस्टॉलेशन करने के लिए हमें इसमें बूटेबल पेन ड्राइव लगाना होता है। तो ये हमने यहाँ से पेन ड्राइव लिया है और ये इस बूटेबल पेन ड्राइव को यहाँ पे लगा दिया है और लैपटॉप को ऑन करेंगे। और डेल कंपनी में बेसिक F12 बटन से बूट होता है, तो हम F12 बूट प्रेस करेंगे। ये देख सकते हैं आप, हमने जैसे ही बूट मेनू प्रेस किया है यहाँ पे कुछ इंटरफेस इस तरह का दिखता है, बूट मेनू खुलता है। तो यहाँ से हमारा जो पेन ड्राइव है वो हम सिलेक्ट कर लेंगे और इंटर दबा देंगे। तो चलिए विंडोज़ को प्रॉपर बूट इंस्टॉलेशन करके दिखाते हैं आपको और पूरा लैपटॉप ऑन करके दिखाते हैं।